मैं सांड हूँ। लोग कहते हैं मैं फसलों को खराब कर रहा हूँ, खुले रोड में घूम रहा हूँ। मैं तो आपसे पूछता हूँ कि मैं इतने कम समय में आपका दुश्मन कैसे बन गया। मैं तो हजारों वर्षों से तुम्हारी सेवा कर रहा हूँ। मैं मनुष्यों का दुश्मन कैसे बन गया। अभी कुछ साल पहले ही तो लोग मुझे पालते थे, मुझसे काम लेते थे, लेकिन अब इंसान ज्यादा उन्नत हो गया। ट्रैक्टर ले आया, सामान ढोने के लिए भी वाहन ले ली और मुझे भगा दिया। मैं कहाँ जाता, क्या खाता। इंसानों ने चारगाहों पर कब्जा कर लिया। चारों तरफ इंसानों के घर और खेत है, जहाँ जाओ वहीं डंडा खाना होता है। अपने पेट के लिए अपने मित्र इंसानों से संघर्ष शुरू हो गया। यहाँ तक कि कुछ लोगों ने अपना पेट भरने के लिए मुझे काटना भी शुरू कर दिया। मैं फिर भी चुप रहा। चलो किसी काम तो आया मैं। तुम्हें मेरी माँ ने मेरे हिस्से का दूध देकर तुम्हें और तुम्हारे बच्चों को पाला, लेकिन अब तो तुमने उसे भी भगा दिया। मैं बस इतना कहना चाहता हूँ, मैं जीवन भर तुम्हारे काम आऊंगा। 2 टाइम के चारे के लिए तुम्हारे खेत जोत दूंगा। तुम्हें तुम्हारे खेत के लिए खाद और जलाने के लिए उपले भी मिल जाएंगे। बस मुझे अपना लो। अगर आप सब सहमत हैं तो इस वीडियो को शेयर